नमस्कार न्यूज 18 महानगर को स्वागत करछि मु जोगमाया संपूर्ण खबर को आसेबा पाटनागढ़ बीजेडी विधायक सरोज मेहर अटक विधायक को बलांगीर आनी नुआपड़ार पाटनागढ़ थाना रे जेरा करा जाउथबा सूचना मिलुछि तेबे पूर्त विभाग कनिष्ठ जंत्री को उठबस घटना रे वर्तमान जेरा करा जाउछि। पाटनागढ़ बीजेडी विधायक जे रहिछंती सरोज मेहर तांको वर्तमान अटक रखा जाइछि। विधायक को बलांगीर आनी एबे नुआपड़ा पाटनागढ़ थाना रे जेरा करा जाउथबा सूचना मिलिछि। तेज जो भाव में यही घटना को नहीं चर्चा जारी रही जे पूर्त विभाग कनिष्ठ जंत्री को उठबस कराइथिले पाटनागढ़ विधायक सरोज मेहर तांको वर्तमान पुलिस पचरा उचरा करुछि थाना रे जेरा करा जाउथबा नहीं सूचना मिलुछि। संपर्क में अधिक सूचना पाई फोन लाइन रे अछंती प्रतिनिधि चंद्रभानु मोलोणा। चंद्रभानु कौन वर्तमान तथ्य आसी पारुछि जेरा समयर चित्र कौन वर्तमान रही? देखो जहाँ बर्तमान सूचना मिली नुआपड़ा नुहे बलांगीर जिले में पाटनागढ़ पचरा उचरा कर सूचना मिलूँ किंतु पुलिस एसपी एडिशनल एसपी एसडीपीओ फोन रिसीव करूना जेहेतु स्पष्ट सूचना केते बेलू अणागला केउठू अणागला केउठी तदंत करा जाउछि ए समस्त सूचना एबे भी अस्पष्ट अछि। केवल आम विभिन्न सूत्रु खबर पाउछु जे तांकु तदंतर परिसरभुक्त करा जाइछि तांकु गिरफ करा जिवो ना अटक करा जिवो ना तदंत पर तांकु पुणी छाड़ी दिया जिवो ए कथा भी स्पष्ट नहीं। किंतु गत 5 तारिख रो घटना जो वीडियो वायरल हैला 6 तारिख पर एफआईआर हैला तापर आदिवासी संघ आंदोलन को लेले ए समस्त घटना पर पुलिस ऊपर निश्चित भाव में चाप थिला। आसंता 26 तारिख दिन विधानसभा घेरिबार थिला जिला आदिवासी कल्याण संघ ए नहीं पुलिस निश्चित भाव गोटे प्रकार चाप रे थिला एवं प्रतिश्रुति देइतला जिला आदिवासी संघ को निश्चित भाव में आईनगत कार्यानुष्ठान हबो बोली। आज घटना को जब देखा विधायक को जितेबाला पुलिस तदंतर परिसरभुक्त करके निश्चित भाव में आईनगत दिग तर्जमा करा जाउछि। जो वीडियोटी भाइराल होता से वीडियो केते सत्यता रही केते जातियाना नहीं कौन निर्यातना देते ए समस्त दिग तदंत हम तदंत है जब एट्रोसिटी एक्ट कहुच्छी जदि स्पष्ट बारी हुए ताहले हुए तो विरुद्ध कार्यानुष्ठान हम नचेत अन्य जो दफा गुड़िक लगी से दफारे हुए तो जमीन थाना ही मिल जिवो। निश्चित भाव तेज बर्तमान विधायक जो समर्थक मैंने सहयोगी मैंने पचरा उचरा कर सूचना देखो पुलिस पूर्व विधायक विभिन्न सहयोगी आनी पचरा उचरा कर सारी पूर्व तेणु ए दिगर आउ गोटे पाद केवल पुलिस आगे जाइए विधायक को अणा जाइए पचरा उचरा जारी रही है। गोटे कथा स्पष्ट हो पुलिस निश्चित भाव में ए दिगरे आगे विधायक को तदंतर परिसरभुक्त कर आउ किछि समय पर होता स्पष्ट सूचना मिल जिवो। बहुत बहुत धन्यवाद चंद्रभानु समस्त सूचना पाई। चंद्रभानु मोलोणा प्रतिनिधि थिले अधिक सूचना दउथिले जे वर्तमान जणा पड़ी नाही केउ थाना रे केउ ठारे पचरा उचरा वर्तमान जारी रही विधायक सरोज मेहर को किंतु जेभଳି भाबरे पुलिस रो तदंत प्रक्रिया आरंभ होईछि एवं कार्यानुष्ठान आरंभ होईछि वर्तमान पचरा उचरा करा जाउछि पाटनागढ़ रो बीजेडी विधायक सरोज मेहर को। परवर्ती खबर को आसवा काली आरंभ होउछि विधानसभा बजेट अधिवेशन जेपरी सुरखुरे चलिबो से ने आज प्रथम करी बाचस्पति सूर्य नारायण पात्र सबु दलर नेता मानक सहित आलोचना करिवे। विधानसभा स्थित बाचस्पति प्रकोष्ठ में दिन 11:30 रे सर्वदलीय बैठक बसिबो। कालीठु जुलाई 2 और जुलाई 12 रु अगस्त 8 जाए दुईटी पर्यायर चलिबो अधिवेशन। काली राज्यपाल अभिभाषण और 28 रे बजेट उपस्थापन कराजिबो। चलित बजेट अधिवेशन में रही 30टी कार्य दिवस सरकारी बिल 3 और बेसरकारी बिल 3टी कार्य दिवस रही। षष्ठदश विधानसभा प्रथम बजेट अधिवेशन आसंता 25 तारिख आरंभ होची। यही अधिवेशन रे मोट 30टी कार्य दिवस रही। 25 तारिख दिन महामान्य राज्यपाल विधानसभा को संबोधित करिवे एवं आसंता जून 28 तारिख दिन 2019-20 आर्थिक वर्ष पूर्णांग बजेट विधानसभा उपस्थापित हब।